Chemistry chapter 2, chemical bonding. Today we are going to continue with the covalent or molecular bond. In the first part of the chapter, we learned about electrovalent or ionic bond, which takes place between two atoms or two ions, one each from a metal and a non-metal, by donation and acceptance of electrons. And it is due to the strong electrostatic forces between the oppositely charged ions. Here, the story is a little different. Let's study the definition first, and then we'll go to the details of covalent bond. So the chemical bond that is formed between two combining atoms by mutual sharing of one or more pairs of electrons is called a covalent or a molecular bond, and the compound formed due to this bond is called a covalent compound. A chemical bond that is formed between two combining atoms by mutual sharing. तो यहाँ पे एक चीज तो क्लियर है, गिव एंड टेक नहीं हो रहा है, शेयरिंग हो रही है, और इसमें बहुत फर्क है. By mutual sharing of one or more pairs of electrons, it is known as covalent or molecular bond, and the compound formed is known as covalent compound. The molecule formed due to the sharing of electrons is called covalent molecule. Let's understand more about covalent compounds or covalent molecules or covalent bonds. Okay, so the first thing you should understand is the difference between covalent and electrovalent compounds or covalent and electrovalent bonds. Electrovalent bond is formed by mutual exchange of electrons. You can't say mutual exchange of electrons, but you can say that, yeah, the correct word is transfer of electrons. Okay, so if you want me to give you a difference between these two, let me write here ionic bond versus covalent bond. Okay, so this bond is formed by transfer of electrons, ionic bond. And covalent bond is formed by mutual sharing of electrons. Okay, in ionic bond, we understood that any element, if donates an electron, it acquires a positive charge, and this electron is donated to any other element which accepts this particular electron and acquires negative charge, and this element who donated the electron and this element who accepted the electron, they exist together by making an ionic bond. So that was the whole story of transfer of electron and how transfer of electron takes place for completing the outermost shell, and how ionic bond comes into existence. But for transfer of electron, one of the combining atoms should have excess of electrons in the outermost shell. Excess of electrons matlab 1, 2, or 3 electrons. Basically, it should be a metal, and the other atom should have a deficit of electron, should have a deficit of electron. That means it should have 5, 6, or 7 electrons in the outermost shell. That means it should be a non-metal. Ye puri story thi. Kiski story thi? Ionic bond. Ionic bond kabhi banta hai? Jab one of the combining atom electrons donate kar sakta hai, aur dusra combining atom electron
एक्सेप्ट कर सकता है। एक मेटल होता है, दूसरा नॉन मेटल होता है। एक के आउटर मोस्ट शेल में 1, 2 या 3 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, दूसरे के आउटर मोस्ट शेल में 5, 6 या 7 इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। ओनली देन बाय ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन आयोनिक बॉन्ड कैन कम इन टू एग्जिस्टेंस। बट यू नो इन कोवेलेंट बॉन्ड सिंस देर इज नो ट्रांसफर, देर इज नो ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन, देन वॉट इज देयर, देर इज शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। क्या है यहाँ पे? शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, क्योंकि यहाँ पे म्यूचुअल शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन, म्यूचुअल शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन है, तो शेयरिंग किसके बीच में होती है ये भी समझना जरूरी है। इसका कॉन्सेप्ट समझो, ये थोड़ा सा मैं तुम्हें रियल लाइफ एग्जाम्पल दे रहा हूँ, तो शायद शेयरिंग का कॉन्सेप्ट तुम्हें अच्छे से समझ में आएगा। सो आई एम गोइंग टू टॉक अबाउट द फिनोमेना ऑफ शेयरिंग, ठीक है? सो कुछ पॉइंट्स है शेयरिंग के लिए। शेयरिंग हमेशा उन दो लोगों के बीच में या दो से ज्यादा लोगों के बीच में होती है जिन सबको किसी एक चीज की जरूरत होती है। सो शेयरिंग हैपेंस ओनली अमोंगस्ट नीडी। शेयरिंग हैपेंस ओनली अमोंगस्ट नीडी। नीडी मतलब सबको जरूरत है, तो सब मिल बांट के उसको यूज करेंगे, शेयर करेंगे किसी एक चीज को, ठीक है? अब मुझे बताओ कि यहां पे जो मैंने तुम्हें एग्जांपल दिया मेटल का, जिसके पास एक्सेस ऑफ इलेक्ट्रॉन है, क्या वो शेयरिंग करने में इंटरेस्टेड रहेगा? अरे मेटल जिसके पास 1, 2 और 3 इलेक्ट्रॉन है आउटर मोस्ट शेल में, वो शेयरिंग क्यों करेगा? वो तो बोलेगा नॉन मेटल को कि यार कोई मेरे 1, 2 या 3 इलेक्ट्रॉन्स को ले लो, मेरा आउटर मोस्ट शेल खत्म हो जाएगा और मुझे नोबल गैस का इलेक्ट्रॉनिक, नियरेस्ट नोबल गैस का इलेक्ट्रॉनिक कन्फिग्रेशन मेरा अचीव हो जाएगा। तो मेटल को शेयरिंग की जरूरत नहीं है। इसके लिए शेयरिंग क्या होता है ये भी समझो तुम। बहुत लोग अभी भी कंफ्यूज रहेंगे कि शेयरिंग एक्चुअली सही है ना, शेयरिंग तो कर सकता है, मेटल शेयरिंग ही तो कर रहा है। मेटल शेयरिंग नहीं कर रहा है, वो डोनेट कर रहा है। डोनेट करना और शेयर करना बहुत अलग अलग चीजें हैं। शेयरिंग में क्या होता है पता है? शेयरिंग में ऑल कंट्रीब्यूटिंग पार्टनर्स या फिर जो भी कंटेस्टेंट्स या जो बोलेंगे हम इसको, एलिमेंट्स को, ऑल कंट्रीब्यूटिंग पार्टनर्स आर नीडी। नीडी का मतलब क्या है? सबको जरूरत है इलेक्ट्रॉन्स की, दे ऑल रिक्वायर इलेक्ट्रॉन्स। हेंस मेटल्स आर नेवर नीडी ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। मेटल्स कभी इलेक्ट्रॉन्स के नीडी नहीं होते, मेटल्स को कभी इलेक्ट्रॉन्स की जरूरत नहीं होती, वो तो डोनेट करना चाहते हैं। सो मेटल्स टेंड्स टू लूज और डोनेट इलेक्ट्रॉन्स फ्रॉम देयर आउटर मोस्ट शेल। मेटल क्या करना चाहते हैं? दे वॉन्ट टू लूज और डोनेट इलेक्ट्रॉन्स फ्रॉम देयर आउटर मोस्ट शेल, दे डोंट वॉन्ट टू शेयर इट विद समबडी। शेयरिंग का मतलब क्या होता है? शेयरिंग का मतलब यह होता है कि यार शेयरिंग का मैं डेफिनेशन बता रहा हूं तुम्हें, सोचो। या बट इट इज नेसेसरी, लेट्स गूगल द वर्ड शेयरिंग मीनिंग। That is so dumb, but still, you know, have a portion of something with another. No, have a portion to use, occupy, or to enjoy jointly with another. Yes. तुम्हें दिख रहा है यहाँ पे ये definition? To use, to occupy, or to enjoy something jointly with others.
यही कर रहे हैं ना इलेक्ट्रॉन, सॉरी एटम्स. एटम शेयरिंग इज टू यूज समथिंग, समथिंग मतलब इलेक्ट्रॉन्स बेसिकली, ठीक है. जॉइंटली, जॉइंटली मीन्स टुगेदर विथ अदर्स. अगर शेयरिंग का मतलब ये होता है कि अगर शेयरिंग हो रही है दो दो लोगों के बीच में, तो शेयरिंग का मतलब क्या है? शेयरिंग मतलब कोई एक चीज दोनों यूज कर रहे हैं, ठीक है. तो मेटल्स क्यों शेयर नहीं कर सकता? क्योंकि मेटल्स को उसकी जरूरत ही नहीं इलेक्ट्रॉन्स की, तो वो क्यों जॉइंटली शेयर करेगा? वो उसको बोलेगा ना, तू रख भाई. चलो तुम्हें मैं और एक एग्जाम्पल देता हूं. तुम क्लास में पढ़ रहे हो, ठीक है, और तुमने देखा कि तुम्हारे दोस्त को एक पेन चाहिए, ठीक है. अब तुम्हारे पास दो पेन है, तो तुम क्या करोगे? तुम उससे पेन शेयर करोगे? जनरली हम ऐसे ही बोलते हैं, बात करते टाइम वी ऑलवेज टॉक लाइक दैट, कि हाँ मैंने उसके साथ पेन शेयर किया. तुमने शेयर नहीं किया, तुमने उसको डोनेट कर दिया, तुमने उसको लेंड किया. लेंड करना, उधार देना, डोनेट करना, दान देना और शेयर करना, उसमें बहुत फर्क होता है. शेयर करना मतलब मिल बांट के यूज करना. अच्छा, तुम्हारे पास दो पेन है, तुम्हारे दोस्त को पेन चाहिए, तुम बोलोगे रख अभी मेरे को मत दे, तू पहले अपना काम कर ले, बाद में मुझे दे देना. ऐसे ही बोलते हो ना तुम? या तुम बोलते हो कि इधर बीच में रख, मैं भी यूज करूंगा, तू भी यूज करेगा. वो बोलेगा तेरे पास है खुद की पेन, फिर तू क्यों यूज करेगा इसको? तू मुझे दे दे ना, मैं तेरे को देता हूं बाद में. समझ में आ रही है बात? शेयरिंग का मतलब क्या होता है? शेयरिंग मतलब दोनों लोग एक साथ वो चीज को यूज कर रहे हैं. तो मेटल्स तो शेयर करेंगे ही नहीं ना कभी इलेक्ट्रॉन्स, क्योंकि मेटल्स को तो जरूरत ही नहीं इलेक्ट्रॉन्स की, वो तो डोनेट करना चाहते हैं, ठीक है. अच्छा, अभी समझो कि तुम और तुम्हारा दोस्त बैठे हो क्लास में. अब दोनों के पास पेन एक ही है, तुम्हारे पास एक ही पेन है, उसके पास एक भी नहीं है, मतलब दोनों के पास एक ही पेन है. अब वो बोलता है यार मेरे साथ शेयर करना प्लीज, तो तुम क्या करते हो? अच्छा, टेक्स्ट बुक, ये तो होता ही है, तुम टेक्स्ट बुक नहीं लेके गए, और लेक्चर में टीचर देख रहा है तुम्हारे सामने कि अब बेवकूफ लड़का है, टेक्स्ट बुक भी नहीं लेके आया, क्या बेवकूफ स्टूडेंट है. तो तुम क्या बोलते हो अपने दोस्त को? यार तेरी टेक्स्ट बुक मेरे साथ शेयर करना. तो तुम दोनों क्या करते हो? उस टेक्स्ट बुक को मिडल में रखते हो, बेंच के मिडल में रखते हो, और उसको शेयर करते हो ना. एक ही टेक्स्ट बुक है, दोनों यूज कर रहे हैं, दोनों को जरूरत है. तो हमेशा याद रखो, शेयरिंग तभी होती है जब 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 दोनों या दो से ज्यादा लोग नीडी होते हैं. शेयरिंग हैपन्स ओनली अमॉन्ग्स नीडी, ठीक है. ऑल कंट्रीब्यूटिंग पार्टनर्स आर नीडी. अभी एक कोई कंट्रीब्यूटिंग नहीं रहेगा, वो भी नीडी रहेगा, ठीक है. अच्छा, मेटल्स आर नेवर नीडी ऑफ इलेक्ट्रॉन्स. मेटल्स दे नीड टू डोनेट और लूज इलेक्ट्रॉन्स फ्रॉम देयर आउटर मोस्ट शेल, सो मेटल्स कैन नेवर डू शेयरिंग. ये पॉइंट मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, मेटल्स कैन नेवर शेयर इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है. देयरफॉर मेटल्स कैन नेवर फॉर्म कोवेलेंट बॉन्ड, क्योंकि कोवेलेंट बॉन्ड तो शेयरिंग से बनता है. मेटल्स कभी भी कोवेलेंट बॉन्ड नहीं बना सकते. मेटल्स कैन नेवर शेयर इलेक्ट्रॉन्स एंड हेंस मेटल कैन नेवर फॉर्म कोवेलेंट बॉन्ड. हेंस, ये नोट्स ले लेना सारी, बहुत इंपॉर्टेंट है ये. हेंस मेटल्स कैन नेवर फॉर्म कोवेलेंट बॉन्ड्स, ठीक है. सबसे इंपॉर्टेंट, मेटल्स को हमने हटा ही दिया इस पिक्चर से, शेयरिंग वाले पिक्चर से, क्योंकि हम शेयरिंग का मतलब समझ गए. अच्छा, अब दूसरी चीज, शेयरिंग कैसे होती है, किसके बीच में होती है? तो शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ऑलवेज टेक्स प्लेस, ऑलवेज टेक्स प्लेस बिटवीन और अमोंग टू नॉन मेटल्स. शेयरिंग किसके बीच में होती है? हमेशा
शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन ऑलवेज टेक्स प्लेस बिटवीन टू नॉन मेटल्स. शेयरिंग हमेशा दो नॉन मेटल्स में ही होती है. क्यों? सिंस टू और मोर नॉन मेटल्स. क्यों? सिंस दे आर ऑलवेज इन नीड ऑफ इलेक्ट्रॉन्स. सिंस दे आर ऑलवेज इन नीड ऑफ इलेक्ट्रॉन्स. सो दो या दो से ज्यादा नॉन मेटल्स हमेशा शेयरिंग में पार्ट लेंगे. एंड दैट्स वाई ओनली एलिमेंट्स विच कैन फॉर्म कोवेलेंट बॉन्ड्स आर नॉन मेटल्स. ठीक है, इसलिए कोवेलेंट बॉन्ड हमेशा नॉन मेटल्स के बीच में ही बनता है. ठीक है, अच्छा कंडीशंस क्या है शेयर करने के लिए? फॉर शेयरिंग इलेक्ट्रॉन्स टू और मोर नॉन मेटल्स मस्ट बी इन क्लोज विसिनिटी. फॉर शेयरिंग इलेक्ट्रॉन्स टू और मोर नॉन मेटल्स मस्ट बी इन क्लोज विसिनिटी. व्हाट डू यू मीन बाय क्लोज विसिनिटी? क्लोज विसिनिटी मीन्स दे मस्ट बी नियर टू ईच अदर. ठीक है, नियर टू ईच अदर. अब तुम सोचो, इसका एक मैं तुम्हें रियल लाइफ एग्जाम्पल देता हूं. तुम्हारे फ्रेंड्स के साथ एक टेक्स्ट बुक शेयर करना चाहते हो. तुम्हारा फ्रेंड बैठा है फर्स्ट बेंच पे और तुम बैठे हो लास्ट बेंच पे. कर सकते हो शेयरिंग? कर सकते हो शेयरिंग? बिल्कुल नहीं कर सकते. शेयरिंग तभी होती है जब दोनों नीडी होते हैं और दोनों एक दूसरे के पास होते हैं, और दोनों को शेयरिंग कंटिन्यू करने के लिए एक दूसरे के पास रहना पड़ता है. सो शेयरिंग करने के लिए जब दो नॉन मेटल क्लोज विसिनिटी में आ जाते हैं तभी वो बॉन्ड बना लेते हैं. ठीक है, हेंस कोवेलेंट बॉन्ड्स आर फॉर्म. हेंस कोवेलेंट बॉन्ड्स आर फॉर्म. ठीक है, तो दो नॉन मेटालिक एटम्स जिनको इलेक्ट्रॉन की जरूरत है, जिनके पास इलेक्ट्रॉन की डेफिशिएंसी है, वो ही इलेक्ट्रॉन्स शेयर करते हैं. और उनको शेयर करने के लिए पास में रहना जरूरी है, और ये पास में जब रहते हैं और शेयर करते हैं तो एक बॉन्ड बना लेते हैं, और उनके बीच में बना हुए बॉन्ड को हम लोग क्या बोलते हैं? कोवेलेंट बॉन्ड्स. अब पूरा क्लियर हो गया पिक्चर, शेयरिंग कब होती है, किसके बीच में होती है. ठीक है, तो कोवेलेंट बॉन्ड म्यूचुअल शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन्स से बनता है, और ये बनता है बिटवीन टू और मोर नॉन मेटल्स. ठीक है, अच्छा अभी कोवेलेंट बॉन्ड किसके बीच में बनता है, कैसे बनता है, ये सब हम समझ गए. किसके बीच में नहीं बनता है, कौन कोवेलेंट बॉन्ड में हिस्सा नहीं ले सकता, ये भी हम समझ गए. कोवेलेंट बॉन्ड की तीन टाइप होती है. देयर आर थ्री टाइप्स ऑफ कोवेलेंट बॉन्ड. टाइप नंबर वन, सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड. सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड में क्या होता है? सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड में वन इलेक्ट्रॉन ईच इज शेयर्ड फ्रॉम बोथ कंबाइनिंग एटम्स. वन इलेक्ट्रॉन ईच इज शेयर्ड फ्रॉम बोथ कंबाइनिंग एटम्स. ठीक है, वन इलेक्ट्रॉन ईच मतलब दैट इज वन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन. वन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन इज शेयर्ड इन ऑल. इन ऑल कितने इलेक्ट्रॉन शेयर होते हैं? वन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन शेयर होते हैं इन ऑल. ठीक है, सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड में याद रखना वन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन शेयर होते हैं इन ऑल. ठीक है, दूसरे टाइप का बॉन्ड होता है डबल कोवेलेंट बॉन्ड.
क्या होता है डबल कोवलेंट बॉन्ड में? टू इलेक्ट्रॉन्स ईच इज शेयर्ड. कितने इलेक्ट्रॉन ईच? टू इलेक्ट्रॉन्स ईच. ठीक है, दोनों नॉन मेटालिक एटम दो दो इलेक्ट्रॉन शेयर करते हैं. ठीक है, दैट इज टू पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स इन ऑल इज शेयर्ड. दो पेयर शेयर होती है इलेक्ट्रॉन्स की, दो पेयर शेयर होती है. और लास्ट वाला है ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड. ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड क्या होता है? ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड में थ्री इलेक्ट्रॉन्स ईच आर शेयर्ड. एक्चुअली यहां भी आर आएगा, थ्री इलेक्ट्रॉन्स फ्रॉम ईच एटम आर शेयर्ड. ठीक है, दैट इज थ्री पेयर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन इन ऑल इन टोटल आर शेयर्ड. तो मतलब कोवेलेंट बॉन्ड की तीन टाइप होती है, सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड, डबल कोवेलेंट बॉन्ड और ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड. इसके हम एग्जांपल के साथ इनको समझते हैं. ठीक है, सबसे पहला एग्जांपल सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड का. मैं इसलिए टेक्स्ट बुक में नहीं देख रहा हूँ बिकॉज ये सारी चीज़ें अगर मैं पढ़ूंगा इट कुड बी वेरी वेरी टीडियस एज वेल एज वेरी वेरी कन्फ्यूजिंग एट टाइम्स एंड यू नो यू विल फील बोर्ड. टेक्स्ट बुक तुम भी पढ़ सकते हो, सेल्फ एक्सप्लेनेटरी है सारे कॉन्सेप्ट मोस्टली. बट अगर तुम मेरी बात पहले सुन लो, समझ लो और फिर टेक्स्ट बुक में एक बार देख लो कि कैसे लिखा है वो लोग ने, वॉट इज द लैंग्वेज दे हैव यूज एंड हाउ दे हैव एक्सप्लेन, तुम्हें दो परस्पेक्टिव मिल जाएंगे. और स्कूल के टीचर जो समझा रहे हैं वो तीसरा परस्पेक्टिव, वो अलग है. ठीक है, तो इट इज बेटर दैट यू लिसन टू माई एक्सप्लेनेशन फर्स्ट एंड देन यू कैन इफ यू विश यू कैन रीड द टेक्स्ट बुक एंड कंपेयर एंड यू नो वेरीफाई कि कैसे मतलब तुम्हारा कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ है कि नहीं हुआ है. ठीक है, तो सबसे पहले एग्जाम्पल है सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड का. सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड का जो सिंबॉल है वो है सिंगल लाइन. क्या सिंबॉल है उसका? सिंगल लाइन. ठीक है, अच्छा सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड किसके बीच में, कौन से दो मेटल्स के बीच में बनता है? कौन से दो मेटल नहीं, कौन से दो एटम्स के बीच में बनता है? ठीक है, इट इज फॉर्म्ड बिटवीन एटम्स ऑफ एलिमेंट्स विच रिक्वायर वन इलेक्ट्रॉन ईच इन देयर आउटर मोस्ट शेल टू अचीव स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन. सिंगल बॉन्ड, सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड किन एटम्स के बीच में बनता है? एटम्स ऑफ दोज एलिमेंट्स, दोज नॉन मेटालिक एलिमेंट्स. नॉन मेटालिक ये लिखना भी जरूरी है. इट इज फॉर्म बिटवीन एटम्स ऑफ नॉन मेटालिक एलिमेंट्स विच रिक्वायर वन इलेक्ट्रॉन ईच इन देयर आउटर मोस्ट शेल टू अचीव स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन. एक एग्जांपल मैं लेता हूं, H2 हाइड्रोजन मॉलिक्यूल कोवेलेंट बॉन्ड से बनता है हाइड्रोजन मॉलिक्यूल. नाउ तुम लोगों को याद होगा इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर. मेरी सारा अभी का आगे का एक्सप्लेनेशन इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर के टर्म्स में रहेगा, सो डोंट गेट कंफ्यूज. देखो हाइड्रोजन का ये सिंबल है, एटम है, इसके आउटर मोस्ट शेल में एक इलेक्ट्रॉन है. दूसरा हाइड्रोजन यहाँ पे है, इसके आउटर मोस्ट शेल में भी एक इलेक्ट्रॉन है. तो ये हाइड्रोजन इसको बोलता है कि यार क्या करूँ यार, लाइफ बहुत
बेकार है यार, लॉकडाउन में एकदम हालत खराब हो गई है। तो बोला क्या हो गया तेरे को? बोलता यार एक इलेक्ट्रॉन की जरूरत है मेरे को। बोलता क्या बात कर रहा है, मेरे को भी एक इलेक्ट्रॉन की जरूरत है। अच्छा, एक इलेक्ट्रॉन चाहिए? देखो मेरे को भी एक इलेक्ट्रॉन चाहिए। तेरे पास कितने इलेक्ट्रॉन है? तो ये बोलता है मेरे पास वन है। तेरे पास कितने? मेरे पास भी वन है। अच्छा, तो ये लोग आइडिया करते हैं और बोलते हैं क्यों ना हम लोग साथ में आके यार इलेक्ट्रॉन को शेयर कर लेते हैं अपने आउटर मोस्ट शेल में। तो ये दोनों साथ में आ जाते हैं, पास में आ जाते हैं, और इलेक्ट्रॉन को शेयर करके आउटर मोस्ट शेल में वन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, वन इलेक्ट्रॉन ईच शेयर करके एक बॉन्ड बना लेते हैं। ठीक है, अब ये हाइड्रोजन के पास आउटर मोस्ट शेल में दो इलेक्ट्रॉन है, इस हाइड्रोजन के पास भी आउटर मोस्ट शेल में दो इलेक्ट्रॉन है, दोनों का आउटर मोस्ट शेल कंप्लीटली फिल्ड। ठीक है, और बन गया हाइड्रोजन का मॉलिक्यूल। इसी को हम लोग बोलते हैं हाइड्रोजन मॉलिक्यूल, जो एक सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड का क्लासिक एग्जाम्पल है। इसका सिंबॉलिक जो रिप्रेजेंटेशन है दैट इज एच, सिंगल बॉन्ड एच, मतलब दोनों हाइड्रोजन के बीच में वन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन शेयर हो रही है, या वन इलेक्ट्रॉन ईच दोनों हाइड्रोजन एटम एक दूसरे के साथ शेयर कर रहे हैं। समझा हाइड्रोजन कैसे बनता है मॉलिक्यूल? इसका मैं जो एटॉमिक स्ट्रक्चर के वाला डायग्राम है वो तुम्हें मैं दिखाऊंगा टेक्स्ट बुक में, तुम्हें खुद मिल जाएगा वो। ठीक है, और एक एग्जाम्पल लेते हैं। एग्जाम्पल है क्लोरीन मॉलिक्यूल का। अब क्लोरीन के आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन होते हैं? सेवन, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7। दूसरा एक क्लोरीन है, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7। तुम पूछोगे सर क्रॉस क्यों बनाया? भाई मेरी मर्जी है, मैंने क्रॉस बना दिया। डॉट बनाओ ना, तुम्हारी मर्जी है, डॉट बनाओ, कुछ भी बना सकते हो। ठीक है, तो यही कन्वर्सेशन दोनों के बीच में होता है। अरे तेरे को कितना इलेक्ट्रॉन चाहिए? मेरे को तो वन चाहिए। ये बोलता है मेरे को भी वन चाहिए। तो क्यों ना हम लोग साथ में आके वन इलेक्ट्रॉन शेयर कर लेते हैं, या दोनों को अगर चाहिए और दोनों के पास कुछ इलेक्ट्रॉन्स है आउटर मोस्ट शेल में, तो शेयरिंग क्यों नहीं हो सकती? हो सकती है ना शेयरिंग। ये देखो हो गई शेयरिंग, यहाँ जैसे शेयरिंग हुई थी ऐसे यहाँ भी शेयरिंग हो गई। अब मुझे बताओ ये क्लोरीन के आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन है? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8। ये क्लोरीन के आउटर मोस्ट शेल में 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8। दोनों के आउटर मोस्ट शेल में 8 इलेक्ट्रॉन्स, ऑक्टेट कंप्लीट हो गया, दोनों क्लोरीन स्टेबल हो गए, स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कन्फिग्रेशन अचीव कर लिया, Cl सिंगल बॉन्ड Cl। तो ये क्या है? क्लोरीन का मॉलिक्यूल Cl2, क्लोरीन मॉलिक्यूल। अच्छा, और एक एग्जांपल देता हूं तुमको, HCl, क्योंकि यहां पे हमने मॉलिक्यूल का एग्जांपल दिया था जिसमें एटम सेम काइंड के हैं, यहां पे अलग अलग काइंड के एटम्स, इनमें भी हो सकती है बॉन्डिंग, कोवेलेंट बॉन्डिंग, शेयरिंग हो सकती है इनमें, क्यों नहीं हो सकती? तो हाइड्रोजन जिसके आउटर मोस्ट शेल में एक इलेक्ट्रॉन है, क्लोरीन जिसके आउटर मोस्ट शेल में 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 इलेक्ट्रॉन्स है, तो ये दोनों को बेसिकली एक एक इलेक्ट्रॉन चाहिए। देखो जिसको भी एक इलेक्ट्रॉन चाहिए ना आउटर मोस्ट शेल में कंप्लीट स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कन्फिग्रेशन अचीव करने के लिए, दे विल डेफिनेटली गो फॉर शेयरिंग, शेयरिंग ऑफ वन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन। सो ये लोग पास में आ जाते हैं, इनमें शेयरिंग हो जाती है, सो दे शेयर वन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन इन ऑल और वन इलेक्ट्रॉन ईच फ्रॉम देयर साइड, एंड हाइड्रोजन के आउटर मोस्ट शेल में 2 इलेक्ट्रॉन हो गया और क्लोरीन के आउटर मोस्ट शेल में 8 इलेक्ट्रॉन्स हो गए। तो हाइड्रोजन भी स्टेबल, क्लोरीन भी स्टेबल, और कौन सा मॉलिक्यूल बना हमारे पास? HCl, या फिर HCl, हाइड्रोजन क्लोराइड, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, ऐसे ही तो बनता है। समझ में आया? सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड, इजी है ना? ठीक है, तो ये था एग्जांपल सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड का। वैसे ही मैं तुम्हें अभी एग्जांपल दूंगा डबल कोवेलेंट बॉन्ड। डबल कोवेलेंट बॉन्ड कैसे बनता है? डबल कोवेलेंट बॉन्ड उसका सिंबल है, पहले तो दो लाइन, डबल लाइन। इट इज फॉर्म्ड बिटवीन एटम्स ऑफ
टू नॉन मेटालिक एलिमेंट्स by mutual sharing of two pairs of electrons. ठीक है, जब atoms of दो non-metallic elements mutually दो pair of electrons share करते हैं तो हमें क्या मिलता है, double covalent bond मिलता है. तो double covalent bond के लिए requirement क्या है, ऐसी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है. जैसे सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड में रिक्वायरमेंट थी कि आउटर मोस्ट शेल में एक इलेक्ट्रॉन की कमी अगर है तो सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड ही बनेगा. डबल कोवेलेंट बॉन्ड में ऐसी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, ये मैं तुम्हें बताता हूं क्यों ऐसा नहीं. ठीक है, एग्जाम्पल लेते हैं. चलो एग्जाम्पल से समझेगा. पहला एग्जाम्पल है ओ टू, ऑक्सीजन मॉलिक्यूल. सो ऑक्सीजन के आउटर मोस्ट शेल में होते हैं सिक्स इलेक्ट्रॉन्स, 1, 2, 3, 4, 5, 6. और एक ऑक्सीजन यहां पे, 1, 2, 3, 4, 5, 6. सो ये ऑक्सीजन बोलता है यार मेरे को आउटर मोस्ट शेल में 8 इलेक्ट्रॉन्स चाहिए, दो की कमी है. ये बोलता है क्या बात कर रहा है, मेरे पास भी दो की कमी है, क्यों ना हम लोग शेयर कर ले, साथ में आ जाते हैं शेयर कर लेते हैं, तेरा भी काम हो जाएगा मेरा भी काम हो जाएगा. बोला ठीक है यार, अच्छी बात है, अच्छा आइडिया है. सो दोनों साथ में आके टू पेयर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन ईच अपने आउटर मोस्ट शेल से शेयर कर लेते हैं. अब इस ऑक्सीजन के पास 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 और इसके पास भी 8 इलेक्ट्रॉन्स हो जाते हैं. सो ऐसे ही बनता है ऑक्सीजन, ऑक्सीजन डबल कोवेलेंट बॉन्ड, दैट इज molecule of oxygen. I'm just curious about I think H2O. H2O is an example of single bond. Yeah. So I think I'll give you that example first. I'll give you example of H2O first before going ahead. Okay, so this is one more example which I would like to discuss about single covalent bond. I thought it's a double covalent bond, but that then I realized that no, oxygen has how many electrons? 1, 2, 3, 4, 5 and 6 electrons in the outer most shell. Hydrogen has 1 electron. One more hydrogen has 1 more electron. So this oxygen bichara ek din pareshan tha. Yaar, mere ko outer most shell mein 6 electron hai, 2 electron aur chahiye to complete the outer most shell. Ab main kya karu? So, एक हाइड्रोजन आता है उसके पास, बोलता है यार मेरे को तो एक इलेक्ट्रॉन है मेरे आउटर मोस्ट शेल में, सो आई विल शेयर वन इलेक्ट्रॉन विद यू ना. तो बोलता है वो ठीक है, तू कर ले मेरे साथ शेयरिंग, कोई प्रॉब्लम नहीं है, हम लोग बॉन्ड बना देते हैं सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड, लेकिन मेरे पास तो यार 8 इलेक्ट्रॉन होने चाहिए ना, अब तूने शेयर किया तो 7 हो गए, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, मेरे को तो 8 चाहिए. तो ये हाइड्रोजन बोलता है ये कोई टेंशन मत ले, मेरा एक और एक मेरा भाई है सेम मेरे जैसा दिखता है, वो भी आ जाएगा, मैं फोन कर देता हूँ उसको, वो भी तेरे साथ शेयरिंग कर लेगा एक इलेक्ट्रॉन. ठीक है, सो ये स्टोरीज, आई होप यू लाइक दिस रेफरेंसेस, अदरवाइज यू नो इट बिकम्स वेरी बोरिंग टू, इसलिए मैं थोड़ा ह्यूमन काइंड ऑफ एग्जाम्पल क्रिएट कर रहा हूँ तुम्हारे लिए. तो ऐसे बनता है H2O बॉन्ड. ठीक है, क्या हुआ H2O में, हाइड्रोजन सिंगल बॉन्ड, ऑक्सीजन सिंगल बॉन्ड, हाइड्रोजन, दिस इज नथिंग बट H2O. दो सिंगल बॉन्ड है, इसको डबल बॉन्ड नहीं बोल सकते, दो सिंगल बॉन्ड है. एक कोवेलेंट बॉन्ड में दो सिंगल बॉन्ड हो सकते हैं, क्यों नहीं हो सकते, बिल्कुल हो सकते हैं. और वाटर उसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है, वाटर उसका सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है. ठीक है, तो यस, अब आई थिंक ये डेफिनेशन भी क्लियर हो चुकी है कि डबल बॉन्ड तभी बनता है कि जब आउटर मोस्ट शेल में दो इलेक्ट्रॉन की कमी है. ठीक है, सो इट इज फॉर्म्ड बिटवीन एटम्स ऑफ टू नॉन मेटालिक एलिमेंट्स बाय म्यूचुअल शेयरिंग ऑफ टू पेयर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन. और यहाँ पे एक चीज मैं इंक्लूड करना चाहिए मुझे,
in which there is a deficit of two electrons, or in which there is you can say requirement of two electrons in the outermost shell, उनके बीच में डबल कोवेलेंट बॉन्ड बनता है, ठीक है? और एक एग्जांपल ले ले डबल कोवेलेंट बॉन्ड का। चलो किसका एग्जांपल लेना है यार, मुझे देखना पड़ेगा टेक्स्ट बुक में। डबल कोवेलेंट बॉन्ड का नहीं है एग्जाम्पल, नहीं है एग्जाम्पल, ट्रिपल का है, डबल का नहीं है, नहीं है, नहीं है एग्जाम्पल, एक ही है जो ऑक्सीजन का मैंने तुम्हें बताया। चलो ट्रिपल का देख लेते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं, ट्रिपल ट्रिपल बॉन्ड का एग्जाम्पल देखते हैं, एंड देन विल गो टू आर चैप्टर, ठीक है? सो दिस वॉज एन एग्जाम्पल ऑफ ऑक्सीजन। ऐसा नहीं है कि एग्जाम्पल नहीं है तो और कोई डबल बॉन्ड होगा ही नहीं, एक ही होगा ऑक्सीजन का, और बहुत सारे हैं, और बहुत सारे हैं, ठीक है? बट अब अभी हमारे लिए ये एक एग्जाम्पल मोर देन इनफ है। लेट्स टेक द नेक्स्ट टाइप ऑफ कोवेलेंट बॉन्ड, दैट इज ट्रिपल, ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड और द थ्री लाइन्स, राइट? ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड। तो क्या है ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड? इट इज फॉर्म्ड बिटवीन एटम्स ऑफ टू नॉन मेटालिक एलिमेंट्स by mutual sharing of three pairs of electrons amongst them, ठीक है? Atoms of two non-metallic elements when they share three pairs of electrons, triple covalent bond is formed. And let me give you an example. सिंगल एग्जाम्पल वुड बी मोर देन सफाइस। N2 नाइट्रोजन। सो नाइट्रोजन के आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं पता है तुम्हें? 5 इलेक्ट्रॉन्स। तो नाइट्रोजन बेचारा एक दिन बहुत परेशान था, मैं बहुत परेशान हूं, तो उसने बोला कि यार मेरे को आउटर मोस्ट शेल में तो मेरे पास 5 है, मुझे 3 इलेक्ट्रॉन चाहिए, कौन देगा? हाइड्रोजन से पूछा, मना कर दिया, ऑक्सीजन से पूछा, मना कर दिया। तो दूसरा एक नाइट्रोजन आया, उसने बोला यार मेरे से शेयर कर ले, मेरे को भी 3 इलेक्ट्रॉन चाहिए, हम लोग शेयर कर लेते हैं। हाइड्रोजन देखो अपने अपने बिरादरी में शेयर कर रहे हैं वो लोग, तुम भी करो यार मेरे साथ शेयर, हम लोग सेम है आखिर। तो बोलता है हाँ यार सही बात है, दे शेयर 3 पेयर्स ऑफ इलेक्ट्रॉन ईच इन देयर आउटर मोस्ट शेल एंड कंप्लीट देयर स्टेबल इलेक्ट्रॉनिक कंफिगरेशन, राइट? सो दिस इज बेसिकली अ ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड फॉर्म्ड बिटवीन टू एटम्स ऑफ नाइट्रोजन एंड द सिंबॉल इज लाइक दिस, ठीक है? नाइट्रोजन का मॉलिक्यूल, नाइट्रोजन गैस है बेसिकली, ठीक है? तो ये सारे एग्जाम्पल्स थे टाइप ऑफ कोवेलेंट बॉन्ड के। अब देखो और भी एग्जाम्पल्स है जो हम लोग टेक्स्ट बुक में देख सकते हैं। तो अब तुम्हें समझ तो गया होगा कि कोवेलेंट बॉन्ड किसके बीच में बनता है, कब बनता है, कैसे बनता है, ठीक है? ये सब समझ गए तुम। अब ये कोवेलेंट बॉन्ड में ना, अच्छा और एक चीज, और एक चीज, कुछ डेफिनेशन हमें मिस नहीं करनी है। डेफिनेशन है एक यहां पर, डेफिनेशन से पहले एक चीज बताऊंगा मैं तुम्हें। सम मॉलिक्यूल्स हैव कॉम्बिनेशन ऑफ सिंगल बॉन्ड एज वेल एज डबल और अ ट्रिपल बॉन्ड। फॉर एग्जाम्पल इथीन C2H4 मॉलिक्यूल हैज वन डबल कोवेलेंट बॉन्ड एंड 4 सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड। देखो यहाँ पे डबल बॉन्ड है, लेकिन ये देखो सिंगल, ये देखो सिंगल, 4 सिंगल और एक डबल बॉन्ड। ऐसा भी होता है,
इथाइन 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 इज सी टू एच टू, इसमें एक ट्रिपल कोवलेंट बॉन्ड है और दो सिंगल कोवलेंट बॉन्ड है। ये देखो कार्बन के बीच में ट्रिपल कोवलेंट बॉन्ड है और कार्बन और हाइड्रोजन के सिंगल कोवलेंट बॉन्ड। सो ऐसा भी सिचुएशन होता है बहुत बार, ठीक है। सो एक डेफिनेशन है यहाँ पे, डेफिनेशन क्या है देखो, कोवेलेंसी ऑफ एन एटम इज द नंबर ऑफ इट्स इलेक्ट्रॉन टेकिंग पार्ट इन द फॉर्मेशन ऑफ शेयर्ड पेयर्स। कोवेलेंसी ऑफ हाइड्रोजन इज वन फॉर एग्जाम्पल, ऑक्सीजन इज टू, नाइट्रोजन इज थ्री एंड कार्बन इज फोर, ठीक है। अच्छा आगे बढ़ने से पहले और एक चीज हमें पढ़नी है, नॉन पोलार एंड पोलार कोवेलेंट कंपाउंड, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब अगर तुम देखोगे एक इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का एक टेबल था चैप्टर नंबर वन में, कहाँ जा रहा हूँ यार, रुको मैं लेके आता हूँ, यहीं पे लेके आता हूँ उसको, उसको पकड़ के मैं यहीं पे लेके आता हूँ, रुक जाओ। आ गया टेबल इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का। अब ये टेबल मैं क्यों बता रहा हूँ तुमको, ये जो टेबल है ना इसमें इलेक्ट्रोनेगेटिविटीज की वैल्यूज है, और मैंने तुम्हें इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की जो डेफिनेशन बताई थी वो भी ध्यान से देख लो। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी इज द टेंडेंसी ऑफ एन एटम इन अ मॉलिक्यूल टू अट्रैक्ट द शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स टूवर्ड्स इट्सेल्फ। कोई भी मॉलिक्यूल में शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को खुद की तरफ अट्रैक्ट करने की जो टेंडेंसी है उसको इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बोलते हैं। तो एक मॉलिक्यूल मैंने तुम्हें यहाँ पे दिखाया था, पहला ही सबसे पहला एग्जाम्पल सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड का हाइड्रोजन, दूसरा एग्जाम्पल क्लोरीन, तीसरा एग्जाम्पल वाटर, ठीक है। पहले हाइड्रोजन की बात करते हैं, तो यहाँ पे इलेक्ट्रोनेगेटिविटीज दिख रही है तुम्हें। हाइड्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या है, हाइड्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी है 2.1। अब मेरा कहने का मतलब ये है कि ये जो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस है दो दो एटम्स के बीच में, इलेक्ट्रो नेगेटिविटी डिफरेंस बिटवीन टू एटम्स इन अ मॉलिक्यूल ऑफ अ कोवेलेंट कंपाउंड इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस बिटवीन एटम्स, बिटवीन टू एटम्स इन अ मॉलिक्यूल ऑफ अ कोवेलेंट कंपाउंड, ये डिसाइडिंग फैक्टर है। ये क्या है, व्हाट इज दिस, दिस इज द डिसाइडिंग फैक्टर वेदर और नॉट द गिवन मॉलिक्यूल ऑफ द कोवेलेंट कंपाउंड विल बी पोलर और नॉन पोलर। कैसे मैं बताता हूं, सी इफ दिस इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, इलेक्ट्रो नेगेटिविटी डिफरेंस, इफ दिस इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस इज हाई और इफ इट इज जीरो और इफ इट इज लो, दैट डिसाइड्स वेदर द गिवन कंपाउंड विल बी पोलर और नॉन पोलर। इफ द इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस इज जीरो और लो द कंपाउंड विल बी नॉन पोलर। नॉन पोलर मतलब उसका जो उसके जो दो एटम्स है कंबाइनिंग एटम्स उनके बीच में वो शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को अपने तरफ पुल करने की जो टेंडेंसी है वो नहीं होगी, वो इतनी नहीं होगी, मतलब वो शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन सेंटर में रहेंगे। लेकिन अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस बिटवीन द टू एटम्स इन अ मॉलिक्यूल ऑफ अ कोवेलेंट कंपाउंड हाई है तो कोई एक एटम अपनी तरफ वो इलेक्ट्रॉन्स को अट्रैक्ट करेगा ज्यादा और तब वो पोलार कोवेलेंट कंपाउंड कहलाएगा। इस केस में कंपाउंड कौन सा हो जाएगा, पोलार कोवेलेंट कंपाउंड। अब इसके एग्जाम्पल हमें समझना है, ठीक है। सबसे पहले मैंने कौन सा बताया था मॉलिक्यूल तुम्हें, H2। H2 में दोनों कंबाइनिंग एटम्स कौन से, किसके हैं, हाइड्रोजन के, और हाइड्रोजन का इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस कितना है 2.1। तो ये दोनों दोनों हाइड्रोजन है और दोनों की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कितनी हो जाएगी 2.1, इसका डिफरेंस ले लो, डिफरेंस कितना आएगा
2.1 माइनस 2.1 जीरो, तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस कितना हो गया, जीरो। मतलब हाइड्रोजन का मॉलिक्यूल क्या है, नॉन पोलर। क्लोरीन की बात करते हैं, क्लोरीन का इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्या है, क्लोरीन का इलेक्ट्रोनेगेटिविटी 3 है। ठीक है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी 3 है, याद रखो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी क्लोरीन का 3 है। तो क्लोरीन का जो मॉलिक्यूल है उसमें कौन से दो एटम्स है, क्लोरीन के एटम्स है, तो इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी 3, इसकी भी 3, माइनस करो कितना है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस, जीरो। अगेन क्लोरीन का मॉलिक्यूल क्या है, नॉन पोलर। लेकिन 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 अगर मैं बात करूं हाइड्रोजन क्लोराइड की, हाइड्रोजन क्लोराइड में हाइड्रोजन है और क्लोरीन है, हाइड्रोजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी 2.1 है, क्लोरीन की 3.0 है, डिफरेंस कितना है दोनों का, डिफरेंस है 0.9, एंड दिस इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस इज सिग्निफिकेंट। क्या बोलेंगे इसको, कैसा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस है, सिग्निफिकेंट, सिग्निफिकेंट या फिर हाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस होगा। तो ये जो कोवेलेंट मॉलिक्यूल है वो कैसा होगा, पोलार। कैसा होगा ये कोवेलेंट मॉलिक्यूल, पोलार कोवेलेंट मॉलिक्यूल होगा। अच्छा, तो इसकी खासियत क्या है, ऐसे कोवेलेंट मॉलिक्यूल को जब पानी में डालते हैं, इसको जब पानी में डालते हैं तो क्या होता है पता है, H प्लस आयंस और Cl माइनस आयंस अलग अलग हो जाते हैं, क्या हो जाते हैं ये, डिसोसिएट, क्या हो जाते हैं, डिसोसिएट हो जाते हैं। ठीक है, ये डिसोसिएट क्यों हुए, बिकॉज ऑफ दिस सिग्निफिकेंट इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस। एंड दिस काइंड ऑफ कंपाउंड, ऑल्दो इट इज कोवेलेंट, ऑल्दो इट डज नॉट कंटेन आयंस, इट फर्निशेज आयन, इट फर्निशेज और फर्बिशेज आयन, आयन बना लेता है ये, इसको पानी में डालने से आयन बना देगा और इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करेगा। तो ये इंपॉर्टेंट है जानना कि कोवेलेंट कंपाउंड के बारे में तो हम पढ़ रहे हैं, लेकिन कोवेलेंट कंपाउंड कौन से टाइप का है, इज इट नॉन पोलर और पोलार। सो नॉन पोलार कब होगा, जब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस जीरो होगा या फिर नेग्लिजिबल होगा। पोलार कब होगा, जब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस सिग्निफिकेंट या हाई होगा। तो यहां पे कुछ चीजें लिखी है, मैं डायरेक्टली वो पढ़ता हूं। दीज कंपाउंड डू नॉट आयोनाइज इन वॉटर ड्यू टू लैक ऑफ चार्ज सेपरेशन। दीज कंपाउंड मतलब किसकी बात कर रहे हैं बताए लोग, दीज कंपाउंड मतलब हाइड्रोजन, क्लोरीन, ऑक्सीजन, कार्बन कंपाउंड्स, कार्बन टेट्राक्लोराइड, दीज दे डू नॉट आयोनाइज, क्योंकि उनका इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस बहुत छोटा रहता है। बट द कोवेलेंट कंपाउंड आर सेट टू बी पोलार व्हेन द शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स आर नॉट एट इक्वल डिस्टेंस बिटवीन द एटम्स। दिस रिजल्ट्स इन द डेवलपमेंट ऑफ फ्रैक्शनल पॉजिटिव एंड नेगेटिव चार्जेस ऑन देम एंड दे आयोनाइज इन वाटर। मैंने बताया ना, वाटर में डालने से ये H प्लस और Cl माइनस आयन बना देंगे, फॉर एग्जाम्पल हाइड्रोजन क्लोराइड। मैंने बताया तुम्हें एग्जाम्पल, हाइड्रोजन क्लोराइड को जैसे ही पानी में डालोगे ये H डेल्टा प्लस और Cl डेल्टा माइनस बना देगा। ये डेल्टा मतलब स्लाइट पॉजिटिव एंड स्लाइट नेगेटिव चार्ज, और ये कैरेक्टरिस्टिक है किसके, पोलार कोवेलेंट बॉन्ड। वाटर का मॉलिक्यूल भी पोलार है, ठीक है, अमोनिया का मॉलिक्यूल भी पोलार है, हाइड्रोजन फ्लोराइड भी पोलार है, ठीक है। सो ये सारे पोलार कोवेलेंट कंपाउंड्स जब हम पानी में डालते हैं तो ये आयन्स में कन्वर्ट हो जाते हैं, और ये प्रोसेस को बोलते हैं आयोनाइजेशन, ठीक है। तो कुछ चीजें याद रखो कि द मोर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस बिटवीन टू एटम्स फॉर्मिंग अ कोवेलेंट बॉन्ड द मोर इज द पोलार नेचर ऑफ द मॉलिक्यूल। द बॉन्ड फॉर्म्ड बिटवीन टू एटम्स विद सेम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी is non-polar, जैसे कि H2Cl2, but with slight different electronegativity is polar, and with much electronegativity difference is ionic. बताऊं कौन सा ionic और कौन सा polar होगा, चलो देखते हैं। देखो बहुत ध्यान से देखो, hydrogen और chlorine के बीच में electronegativity difference कितना है, 0.9। अब बताओ सोडियम और क्लोरीन के बीच में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस कितना है, 3 माइनस 0.9 कितना होता है, 2.1। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस देखो 2.1, मतलब ये आयोनिक होगा, हाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस, आयोनिक बॉन्ड। सिग्निफिकेंट इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस पोलार, नो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस कोवेलेंट, नॉन पोलार, नॉन पोलार कोवेलेंट, ठीक है। Since
पोलार कोवेलेंट मॉलिक्यूल हैज बोथ पॉजिटिव एंड नेगेटिव पोल्स, इट इज ऑल्सो नोन एज डाइपोल मॉलिक्यूल। ट्वेल्थ में पढ़ोगे इसके बारे में फिजिक्स में, अ मॉलिक्यूल और केमिस्ट्री में भी। अ मॉलिक्यूल दैट हैज बोथ स्लाइट पॉजिटिव एंड स्लाइट नेगेटिव चार्ज इज कॉल्ड अ डाइपोल मॉलिक्यूल। ठीक है, सो ये सब मैंने तुम्हें डिटेल बताई नॉन पोलार और पोलार के बारे में। अब इसके जब क्वेश्चन करेंगे ना तो और डिस्कशन होगा इसके बारे में, ठीक है, और क्लियर क्लैरिटी मिलेगी तुम्हें, डोंट वरी अबाउट दैट। कंडीशंस फॉर द फॉर्मेशन ऑफ कोवेलेंट बॉन्ड, ये सब हम जानते हैं, ये जानते हैं, हम फिर से कर लेते हैं एक बार। बोथ एटम शुड हैव फोर और मोर इलेक्ट्रॉन्स इन देयर आउटर मोस्ट शेल्स दैट इज नॉन मेटल्स एक्सेप्ट हाइड्रोजन बेरिलियम बोरॉन एंड एल्यूमिनियम। ठीक है, बोथ एटम्स शुड हैव हाई इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, बोथ एटम्स शुड हैव हाई इलेक्ट्रॉन एफिनिटी, बोथ एटम्स शुड हैव हाई आयोनाइजेशन एनर्जी एंड द इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस बिटवीन द कंबाइनिंग एटम शुड बी इधर जीरो और स्लाइट और नेग्लिजिबल। ठीक है, तो यहां पे फॉर्मेशन बताया है, जैसे कि हाइड्रोजन का फॉर्मेशन बताया, देखो हाइड्रोजन का एटम, दूसरा हाइड्रोजन का एटम, दोनों आउटर मोस्ट शेल में वन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन शेयर कर रहे हैं, ये इसका इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर, ये उसका सिंबल। क्लोरीन के बीच में भी सेम हो रहा है, देखो ये वाला, ये हमने ड्रॉ किया था ना, ये क्लोरीन का मॉलिक्यूल, ये उसका सिंबल। ठीक है, फिर नाइट्रोजन का हमने किया था, वाटर का किया था, हाँ अमोनिया का देख लो, अमोनिया में नाइट्रोजन बीच में होता है, उसके आउटर मोस्ट शेल में फाइव इलेक्ट्रॉन्स है, और वो हाइड्रोजन के साथ, तीन हाइड्रोजन के साथ अपने इलेक्ट्रॉन्स, एक एक इलेक्ट्रॉन को शेयर करके स्टेबिलिटी अचीव कर लेता है, तो अमोनिया का मॉलिक्यूल बनता है, ये भी कोवेलेंट कंपाउंड है, तीन सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड से बनता है अमोनिया का कंपाउंड। फिर है कार्बन टेट्राक्लोराइड, कार्बन टेट्राक्लोराइड में क्या होता है, एक कार्बन अपने आउटर मोस्ट शेल के चार इलेक्ट्रॉन एक एक क्लोरीन के साथ शेयर कर लेता है। क्लोरीन को तो एक ही इलेक्ट्रॉन चाहिए आउटर मोस्ट शेल में, तो जब क्लोरीन आउटर मोस्ट शेल के एक इलेक्ट्रॉन, चार क्लोरीन अपने आउटर मोस्ट शेल के एक एक इलेक्ट्रॉन एक कार्बन के चारों आउटर मोस्ट शेल के इलेक्ट्रॉन्स के साथ शेयर करता है और चार सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड बनाता है, तो उसको बोलते हैं कार्बन टेट्राक्लोराइड, फोर सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड से बनता है, CCl4। मीथेन, मीथेन में क्या होता है, CH4। कैसे बनता है मीथेन, चार हाइड्रोजन अपने एक एक इलेक्ट्रॉन चार कार्बन के आउटर मोस्ट शेल के एक एक इलेक्ट्रॉन के साथ शेयर होकर चार सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड बनाते हैं, दैट्स अ मीथेन फॉर यू। ठीक है, अब यहां पे एक छोटा सा कंपैरिजन किया वो लोगों ने इलेक्ट्रोवैलेंट और कोवेलेंट कंपाउंड के बारे में, तो उनके नेचर, उनके बॉइलिंग एंड मेल्टिंग पॉइंट, उनकी इलेक्ट्रिसिटी कंडक्टिंग नेचर, उनका आयोनाइजेशन इन सॉल्यूशन, उनका डिसोसिएशन, उनकी सॉल्युबिलिटी और उनका रेट ऑफ रिएक्शन, ये सब, मतलब कितने पॉइंट्स है, 7 पॉइंट्स, ये तुम्हारी बुक में भी रहेंगे, इवन दो इफ यू हैव विराफ दलाल, आई थिंक विराफ दलाल में भी है डिटेल्स। इसको प्लीज एक बार तुम स्टडी करना, इसको स्टडी करना, जो जो मैंने चीजें अभी तक डिटेल में समझाई है ये सारी चीजें यहां भी डिस्कस की। ठीक है, तो व्हाट आई वांट इज यू टू गो थ्रू इट, मैं जब होमवर्क भेजूंगा मैं ये टेबल भी साथ में भेज दूंगा, ठीक है, ताकि कोई क्वेश्चन अगर इसमें से हो तो तुम डायरेक्टली इसको रेफर करके लिख सकते हो। फाइनल चीज क्या हमें पढ़नी है, कुछ कोवेलेंट मॉलिक्यूल्स और उनके स्ट्रक्चर की बात की है, जैसे हाइड्रोजन, हाइड्रोजन का जो स्ट्रक्चर होता है वो ड्यूप्लेट होता है, मतलब आउटर मोस्ट शेल में दो इलेक्ट्रॉन हो जाते हैं जब हाइड्रोजन मॉलिक्यूल बनता है। ठीक है, यहाँ पे इलेक्ट्रिसिटी का इफेक्ट भी बताया, हाइड्रोजन के बारे में और कुछ बोला नहीं है, लेकिन इफेक्ट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी ऑन इलेक्ट्रोवैलेंट एंड कोवेलेंट कंपाउंड बोला है। अब अगर इलेक्ट्रोवैलेंट कंपाउंड जैसे कि सोडियम क्लोराइड, उसका एक्वस सॉल्यूशन लेके हम लोग उसमें से इलेक्ट्रिसिटी पास करेंगे तो इट विल कंडक्ट इलेक्ट्रिक करंट, इट विल कंडक्ट इलेक्ट्रिक करंट, इट विल कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी। ठीक है, बट इफ यू पास, you know why it conducts electricity, why sodium chloride conducts electricity, because it has ions, it is made up of ions, ठीक है, और ये ions कैसे migrate होते हैं कहाँ पे, ये हम electrolysis chapter में detail में पढ़ने वाले हैं, लेकिन यहाँ पे हमने पढ़ना ये है कि covalent compound electricity conduct करते हैं कि नहीं, नहीं करते, because they do not contain free ions, only few polar covalent compounds they furnish ion by the process of ionization,
But most of the other covalent compounds like distilled water, sugar solution, alcohol, chloroform, benzene, petrol, ye sare covalent compounds, they do not conduct electricity because they do not contain ions. They contain only molecules. ठीक है, सो दैट इज बेसिकली योर कोवेलेंट कंपाउंड. इसका जो इनटेक्स्ट क्वेश्चंस है आई एम गोइंग टू शेयर विथ यू नाउ, और इसके बाद अपना कोऑर्डिनेट बॉन्ड है जो छोटा सा पार्ट है, एंड द चैप्टर विल बी ओवर. सो नेक्स्ट क्लास में ये चैप्टर खत्म करूंगा मैं. आज मैं ये वीडियो दे रहा हूँ तुमको प्लस होमवर्क दे रहा हूँ, सो प्लीज कंप्लीट दैट, एंड आई एम गोइंग टू सी यू इन द नेक्स्ट क्लास. बाय बाय.